हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपके लिए लेके आया हूँ दो लाइन की शायरी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वक्त के बदल जाने से इतनी तकलीफ नहीं होती, वक्त के बदल जाने से इतनी तकलीफ नहीं होती जितनी किसी अपने के बदल जाने से तकलीफ होती है, जितनी किसी अपने के बदल जाने से तकलीफ होती है। कड़वा है पर सच है मेरे दोस्त। अगर मेरा शायरी आपको अच्छा लगा हो ना तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है मेरा भाई। क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमारी हौसला बढ़ाती है।